नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल जयपुर द पिंक सिटी पर। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं। खांसी के लिए एक खास किस्म का नेचुरल सिरप आप घर पर ही बड़ी आसानी से बना सकते हैं। ये सिरप इतनी तेजी से असर करता है कि इधर आपने इस सिरप को लिया और उधर खांसी में तुरंत आराम आ जाता है। खांसी के लिए नेचुरल सिरप बनाने के लिए 1 कप यानी करीब 100 मिलीलीटर पानी गर्म करने के लिए रख दीजिए। इस पानी में आपको 2 चीजें डालकर उबालनी है। वो 2 चीजें हैं हल्दी पाउडर और अजवाइन। हल्दी पाउडर की 1 छोटी चम्मच इस पानी में डालनी है। साथ ही 1 चम्मच अजवाइन भी इस पानी में डालकर अच्छी तरह उबालनी है। पानी को इतना उबालना है कि पानी आधा रह जाए, यानी आपने 1 कप पानी लिया था तो उबालते हुए जब ये आधा कप रह जाए तब आपको गैस बंद कर देनी है। अब इस पानी को ठंडा होने दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे छान लीजिए। फिर इस पानी में 1 छोटी चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। इस तरह आपका खांसी के लिए नेचुरल कफ सिरप बनकर तैयार हो जाएगा। ये जो आधा कप कफ सिरप बना है ये 1 दिन की दवा है और इसे आपको एक बार में एक साथ नहीं लेना है, बल्कि इसके 3 हिस्से कर लेने हैं, यानी 3 डोज बना लेनी है। इसकी पहली डोज सुबह लेनी है, दूसरी डोज दोपहर में लेनी है और तीसरी डोज शाम को लेनी है। फिर से अगले दिन इसी तरह इसे बनाना है और 3 बार में लेना है। इस कफ सिरप को पीने से 1 दिन में ही खांसी में आधे से ज्यादा फायदा मिल जाता है। दूसरे और तीसरे दिन इसे लेने से खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। जिनको खांसी तेज नहीं है उनकी खांसी इससे दूसरे दिन ही ठीक हो जाती है। ज्यादा तेज खांसी होने पर तीसरे दिन ठीक हो जाती है। खांसी होते ही तुरंत इस कफ सिरप को बनाकर ले लेना चाहिए। ये खांसी को बढ़ने से वहीं का वहीं रोक देता है। इसे सभी एडल्ट्स तो ले ही सकते हैं। 5-6 साल और उससे ज्यादा उम्र के बच्चों को आधी या उससे भी कम मात्रा में दिन में 3 बार में इसे देना चाहिए। यानी आधा कप पानी के 3 हिस्से किए हैं तो उस 1 हिस्से की भी आधी मात्रा ही छोटे बच्चों को पिलाई जा सकती है। इस कफ सिरप में मौजूद हल्दी और शहद गले के इन्फेक्शन को जड़ से खत्म कर देते हैं और अजवाइन गले के दर्द में तुरंत आराम देती है। इस तरह 2 तरफा फायदा इस सिरप को लेते ही मिल जाता है, जिससे खांसी तुरंत जड़ से खत्म हो जाती है। आजकल इन्फेक्शन के अलावा कई केमिकल्स और पॉल्यूशन के कारण भी गले में तकलीफ हो जाती है और खांसी हो जाती है, जिनमें कोई दवा असर नहीं करती है। ऐसे में ये कफ सिरप लेने से इस तरह की खांसी भी ठीक हो जाती है। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूं। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे या चैनल पर लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इसके बाद सब्सक्राइब बटन के साथ बेल यानी घंटी के आकार का बटन आएगा, उसे क्लिक करके नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए। इससे हमारा नया वीडियो अपलोड होते ही उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी और आप उसे तुरंत देख सकेंगे। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को अपने फेसबुक पर भी शेयर करेंगे, ताकि आपकी हेल्प से आपके दोस्तों की भी कई हेल्थ प्रॉब्लम्स आसानी से सॉल्व हो सकें। दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी बीमारियों के सरल घरेलू इलाज देखने के लिए लिंक्स दिए गए हैं। उन्हें क्लिक कीजिए और उनसे लाभ उठाइए। इसके अलावा आप भी किसी बीमारी का घरेलू इलाज जानने के लिए हमें इस वीडियो के कमेंट्स में लिख सकते हैं। हम उसे आप तक जरूर लाएंगे। ऐसे ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारे चैनल जयपुर द पिंक सिटी को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।